जिवें जिवें टैक्नोलॉजी दे विच वाधा हुंदा जा रहा उस तरह टैक्नोलॉजी दे नुकसान भी सामने आ रहे हैं। इंटरनेट की वरतों अजकल असी सारे करते हैं ते ऑनलाइन लैन देन भी करते हैं, पर अजकल यही ऑनलाइन लैन देन कई लोगों को नुकसानदायी भी हो जाता है, क्योंकि कई लोग अजिहे ने जो इस ऑनलाइन ट्रांजैक्शनां दा गलत फायदा चक के लोगों के नाल धोखाधड़ी करते हैं। अजिहा ही मामला एक होर सामने आया तो इस ते पुलिस नूं वड्डी कामयाबी भी हासिल हुई है। साइबर क्राइम के केसां नूं वधदे हुए लुधियाणा के पुलिस कमिश्नर वल्लों एक टीम का गठन किया गया सी। उस टीम वल्लों एक गैंग का पर्दाफाश किया गया जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शनां लई वरतियां जाण वालियां UPI ऐप्स राहीं लोगों के नाल धोखाधड़ी करते सी। ਇਹ ਗੈਂਗ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਲੀ ਡੈਬਿਟ ਕਾਰਡ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਕਾਰਡ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਤਾ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਦੀ ਧੋਖਾਧੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਸਭ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਓ। ਅੱਜ ਲੁਧਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਈਬਰ ਗੈਂਗ ਨੂੰ ਫੜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਕਿ 7 ਮੈਂਬਰ ਅਸੀਂ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲਸ ਹੈ ਇਹ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਬਲਿਕ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਮਾਰਦੇ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਮਾਡਲਸ ਆਪਰੈਂਡੀ ਹੈ ਠੱਗੀ ਮਾਰਨ ਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਠੱਗੀ ਮਾਰਨ ਦਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਭੋਲੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਔਰ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ 100-50 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਝ ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਔਰ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਦੀ ਸੇਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 10-20 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ। ਉਹ ਇਹ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਔਰ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਦਾ ਡਾਟਾ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹ ਇੰਸਟਾ ਅਕਾਊਂਟ, ਬੈਂਕਾਂ ਦੀ ਸਕੀਮ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੰਸਟਾ ਅਕਾਊਂਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਔਨਲਾਈਨ ਅਕਾਊਂਟ ਇਹ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ, ਬੈਂਕ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਉਹ ਇੰਸਟਾ ਅਕਾਊਂਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਕੇ ਉਸ ਅਕਾਊਂਟ ਦੀ ਫਿਰ ਇਹ ਗਾਹ ਫਰੋਡਿਸਟਰਸ ਨੂੰ ਵੇਚ ਦਿੰਦੇ, ਜਿਹੜੇ OLX ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਥਰੂ ਫਰੋਡ ਕਰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਵੇਚ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 100-150 ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਹ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬਣਾਉਣੇ ਮੰਨੇ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 1500 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਹ ਜਿਹੜੇ UP, ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ, ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ, ਝਾਰਖੰਡ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੇਚ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖਰੀਦੇ ਇਹਨਾਂ ਅਕਾਊਂਟਾਂ ਨੂੰ ਉਹ OLX ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਥਰੂ ਜਿਹੜੇ ਫਰੋਡ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਅਕਾਊਂਟਾਂ ਨੂੰ ਵਰਤਦੇ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਅਕਾਊਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਪਵਾ ਕੇ ਫਿਰ ATM ਰਾਹੀਂ ਉਹ ਵਿਦਡਰਾਅ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਗੈਂਗ ਦਾ ਇਹ ਹੈ। ਦੂਜਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਈ ਕੁਝ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਫਰਜ਼ੀ ਬਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਂ ਗੂਗਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੋਂ ਇਹ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਔਰ ਪੈਨ ਕਾਰਡ ਦੀ ਡਿਟੇਲ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪਾਂ ਰਾਹੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਖਰੀਦ ਫਰੋਖਤ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਲਈ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਤੀਜਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਫੇਕ ਆਪਣੇ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਇਸ਼ੂ ਕਰਵਾ ਕੇ ਉਸ ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਦੀ ਗਲਤ ਵਰਤੋਂ ਲਈ ਉਸਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਉਹ ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਬਣਵਾਉਂਦੇ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਸਪੋਜ਼ ਕੋਈ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਬਣਵਾਉਣ ਲਈ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਇੱਕ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਦੇ 2-3 ਉਹਦੇ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਜ਼ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿੰਗਰ ਪ੍ਰਿੰਟ ਹੈ ਉਹ ਉਸ ਫਿੰਗਰ ਪ੍ਰਿੰਟ ਤੋਂ 2-3 ਸਿਮ ਕਾਰਡ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਟਰਾ ਸਿਮ ਕਾਰਡਸ ਨੂੰ ਇਹ ਫਿਰ ਵੱਧ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਸਿਮ ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਬੰਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ, ਗਲਤ ਬੈਂਕ ਅਕਾਊਂਟ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਦੀ ਕਾਲਸ ਆਉਂਦੀਆਂ OLX ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਉਹ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਲੋਟਰੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕੰਮਾਂ ਲਈ ਵੀ ਇਹ ਸਿਮ ਕਾਰਡਸ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਇਸੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਚੌਥਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਡਸ ਆਪਰੈਂਡੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਇੰਡੀਆ ਬੁਲ ਕੰਪਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪ ਹੈ ਧਨੀ ਐਪ ਐਂਡ ਇਸੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰੈੱਡ ਕਾਰਪੇਟ ਐਪ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਐਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸਰਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਇਹ ਐਪਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਲੋਨ ਦੇਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਫਲੋ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਸਰਵਰ ਦੇ ਫਲੋ ਦਾ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੈਂਗ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਫਲੋਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਤਕਰੀਬਨ 20-25 ਲੱਖ ਰੁਪਏ 2-3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਤੋਂ ਕੈਸ਼ਬੈਕ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਏ ਐਂਡ ਇਹ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮਸ ਦੀ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ। ਪੰਜਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ
ओला कैब के जो ड्राइवर हैं उन्होंने ये पागल बनाते हैं। ओला कैब जो भी कोई बंदा बुक कराता है तो नियरेस्ट ड्राइवर का मोबाइल नंबर उस बंदे तक आ जाता है। यह पुणे वगैरह की लोकेशन अपने मोबाइल के सैट करके पुणे के ड्राइवर का कॉन्टैक्ट इन्हों को आ जाता है नियरेस्ट ड्राइवर का इन्हों की लोकेशन के हिसाब न। एंड उस ड्राइवर नू फिर यह दूजे अपने मोबाइल तो फोन करते कि असी ओला कंपनी तो बोल रहे हैं तुहाडा पैन कार्ड और आधार कार्ड प्रॉपरली अपडेट नहीं है तुसी दोबारा सानू अपना पैन कार्ड आधार कार्ड दो एंड ओटीपी आएगा वह दवो। उस पैन कार्ड और आधार कार्ड दे नू यूज करके इंस्टा अकाउंट बना लेंदे सी बैंक दे विच। एंड इंस्टा अकाउंट जो बनाते सी ते वो आधार कार्ड के उपर ओटीपी जांदा सी उसनू भी ओला कंपनी का यह मैनेजमेंट का बंदा बन के वह ओटीपी हासिल करके उस अकाउंट नू एक्टिवेट करा लेंदे सी। एंड जदों अकाउंट बना लेंदे सी बैंक दे विच उस अकाउंट के उपर एक डेबिट कार्ड या एटीएम कार्ड जदों बनांदे सी उहदे विच एक ऑप्शन हुंदी है कि तुसी डिलीवरी एड्रेस अपने मुताबिक चूज कर सकते हो। वह डिलीवरी एड्रेस अपने मन मुताबिक चूज करके एटीएम कार्ड बनवा लेंदे सी। एंड उस फ्रॉड लई उस अकाउंट नू यूज करदे सी जदों फ्रॉड करदे सी बंदे पब्लिक कोई भी फ्रॉड करदे सी ओएलएक्स दे थ्रू या किसी भी चीज़ दे थ्रू पब्लिक जदों इन्हां दे उस अकाउंट च पैसे जमा करांदी सी एटीएम दे थ्रू उस पैसे नू कढ़ा लैंदे सी। इसी तरीके नाल इन्हां दा जिहड़ा और तरीका है फ्रॉड करन दा जोमैटो स्विगी वगैरह उह इह अपने जोमैटो स्विगी वगैरह दे भी अकाउंट्स कैशबैक दी स्कीम्स हुंदियां। कोई ऑर्डर इन्होंने प्लेस करना फिर बाद दे विच कैंसल कर देना वो कैशबैक इन्होंने मिल जाना। उस तरीके दे इन्होंने हर तरीके का साइबर क्राइम ये गैंग करता सी। इस गैंग के जिहड़े 7 मैंबर है विजय कुमार एलियास बिट्टू ये गोरखपुर यूपी का रहने वाला है। इसी तरीके नाल अंशुमान सिंह एलियास अंशु ये भी यूपी का रहने वाला है। सुशील कुमार पटेल सूरज कुमार संजय कुमार रोहित राम नारायण ये 7 मैंबरस असी गिरफ्तार कर लए हैं। इन्हां तों सानू जो चीज़ां मिलियां हैं 5,45,000 रुपये कैश इन्हां तों रिकवर होया गैंग तों 11 मोबाइल फोन मिले हैं 3 क्रैडिट कार्ड्स मिले हैं जो कि इन्हां दे नाल रिलेटिड नहीं हैं 17 सिम कार्ड्स मिले हैं 2 लैपटॉप्स एक स्कैनर मिलिया है 1 कलर्ड प्रिंटर मिलिया है 45 पैन कार्ड्स मिले हैं बख बख बंदियां दे 6 मेमोरी कार्ड्स मिले हैं 11 एटीएम कार्ड्स ये सारे फ्रॉड का सामान इन्हां तों सानू रिकवर होया है। इस गैंग दे फड़न नाल लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी क्योंकि लोग काफ़ी दिनों तो परेशान सीगे कि वक् वक् बंदियां तों उन्हां नू कॉल्स मिल रही हैं एंड उन्हां दे ओटीपी वगैरह जानने की कोशिश करते हैं ते उन्हां नू काफ़ी बंदियां नू साइबर क्रिमिनल्स का अजकल साइबर क्राइम का उन्हां नू सामना भी करना पै रहा है। कुछ एक गाइडलाइनस असी पब्लिक नू इशू करना चाहवांगे कि किस तरीके नाल साइबर क्राइम्स तो बचा जाए क्योंकि अजकल साइबर क्राइम्स काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं जिहड़ी नॉर्मल चोरियां होंदी सीगियां पहले जमाने दे विच अजकल साइबर क्राइम का ऑनलाइन का जमाना है। हरेक बंदे को अपना ऑनलाइन अकाउंट है बैंक अकाउंट है मोबाइल नाल रिलेटेड है ओटीपीज वगैरह आते रहते हैं लेकिन ओटीपी की कई बार आप महत्ता नहीं जानते। ओटीपी कोई भी बंदा सानू फोन करके पुछता है असीं उसनू थोड़ा जिहा लालच जे उह सानू दिंदा है तो असीं उसनू 10 दिन दे हां ते इस करके पहली गल तो यह है कि पब्लिक लई कभी भी अपना जो आधार कार्ड है या पैन कार्ड है उसकी फोटो कॉपी किसी भी फेसबुक ते या गूगल अपने इस जगह ते ना डाली जावे। एंड किसी नाल भी अपना जो आधार कार्ड और पैन कार्ड की फोटो कॉपी वट्सएप वगैरह ते शेयर ना की जावे। कोई भी ओटीपी तुहानू आंदा है कभी भी बैंक या कोई भी कंपनी तुहाडा ओटीपी कभी भी पता करन की कोशिश नहीं करती। वो ओटीपी तुहाडा एक तरीके नाल अपना परसनल सिग्नेचर है कोई भी तुहानू ये कहता है कि ओटीपी दस दो उसनू दस्या ना जावे। इसी तरीके नाल बैंक्स नू भी असी हिदायतां इशू कर रहे हैं कि जिहड़े इंस्टा अकाउंट्स बैंक जदों बनांदा है इंस्टा अकाउंट हुंदे जिहड़ी कि बैंक ब्रांच दे विच जाए बिना बन जांदे आ इस तरीके दे इंस्टा अकाउंट्स बैंक ना बनान। एंड जे बनाए भी जांदे आ ते उह उसदी उहनां नू एक्टिवेट उदों ही कीता जावे जदों कि जिहड़ा ग्राहक है उहनां दा उह फिजिकली बैंक दे विच विजिट कर लैंदा है उस तों बाद ही उहदे विच कोई पैसे जमा हो सकण या कढ़ाए जा सकण।
ओला के जो ड्राइवर है उन्होंने भी असं सेंसिटाइज कर रहे हैं, उन्होंने कंपनी को भी लिख रहे हैं कि अपने ड्राइवर्स सेंसिटाइज करन कि कोई भी कंपनी जी ओला कंपनी है वह कोई नुमाइंदा बन के भी कोई उन्होंने तो कोई पैन उन्होंने पैन कार्ड या आधार कार्ड या ओटीपी वगैरह पता करने की कोशिश करता है वह ना दिया करन। इसी तरीके असं टेलीकॉम कंपनीज न भी हिदायत इशू कर रहे हैं कि जो भी कोई नवा सिम कार्ड इशू हों प्रोपर एड्रैस प्रिसाइज एड्रैस प्रोपरली लिख के ही इशू हो एंड फोटोग्राफ जी एप्लीकेंट की है वो विजिबल होनी चाहिए है प्रोपरली एंड जे कई बार एक ही ना तो एक ही दिन मल्टीपल सिम कार्ड इशू हो जाते हैं वो ना इशू हो कोई भी एक ही एड्रैस से जो वर्क सिम कार्ड मिल रहे हैं उन्होंने बारे अपना दसिया जाया करे ताकि जो कोई फ्रॉड है वो उस तो बचा हो सके। इसी तरीके नाल जिहड़ी अपनी कूरियर कंपनीज हैं इहदे विच एक असी कूरियर कंपनी ब्लू डार्ट का भी मुलाजिम गिरफ्तार किया है इस फ्रॉड दे विच क्योंकि जदों जिहड़े एटीएम कार्ड्स ये गैंग इशू करवांदा सी वह कूरियर वाला मुलाजिम एक ही एड्रैस से 100-100 एटीएम कार्ड्स वक् वक् बंदे दे नाते इशू करके डिलीवर कर रहा सी ते उसनू भी असीं गिरफ्तार किया है। कुरियर कंपनीज नू भी यह है कि जो डिलीवरी एड्रैस है उसी एड्रैस से जाके ही एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड वगैरह दिता जाया करे ना हो कि बंदे नू तुसी फोन करके किसी चौक के उपर बुला के उहदा सामान उत्थे डिलीवर कर रहे हो क्योंकि फिर एड्रैस की वेरीफिकेशन नहीं हो पाती। यह सारी चीज़ा है जो आप सारे ही पबलिक बैंक कुरियर कंपनीज सारे जो असी छोटी छोटी सावधानी रखांगे ते यह जिहड़े साइबर क्रिमिनल्स हैं उन्हां तो असी अपना समाज का बचाव कर सकते हैं एंड क्योंकि काफ़ी सारे हरेक पब्लिक नू किसी ना किसी रूप दे विच साइबर क्रिमिनल्स का अजकल सामना करना पैंदा है। ये साइबर क्रिमिनल्स कई बार विजिबल नहीं होंदे हुण इस केस दे विच भी यही हो रहा सी कि जिहड़े बैंक अकाउंट है वो किसी बंदे का पैन कार्ड और आधार कार्ड यूज करके उसका एड्रैस हो सकता है आसाम का होवे बंद लुधियाने रहे हैं जिहड़ा डिलीवरी एटीएम कार्ड की हो रही है वह छत्तीसगढ़ हो रही है तो उसनू ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऑनलाइन बैंकों की ब्रांचा पूरे इंडिया के एक दूजे नाल जुड़िया हुई हैं तो उन्होंने ट्रांजैक्शन किथे भी हो सकती है तो इस चीज़ तो आप जो थोड़ी थोड़ी सावधानी हरेक बंदा रखेगा तो साइबर क्रिमिनल्स नू असी वधिया तरीके नाल काबू कर सकते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट लुधियाना टाइम्स। वधेरे जानकारी लई सबसक्राइब करो साडा यूट्यूब चैनल पब्लिक टाइम्स ਅਤੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਲਈ ਬੈਲ ਆਈਕਨ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲੋ।